व्यूअर्स, हेलो, कैसे हैं? वेलकम टू माय चैनल। ये देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे नीचे एमपीएम का जलसा आया था। देखिए यहाँ पे बारिश शुरू हो गई है और हमें तो बहुत मजा आ रहा है और हंसी भी आ रही है। इन्होंने इतना प्यारा अरेंजमेंट किया था, सारा खराब हो गया इनका। इनकी सारी मेहनत भी जाएगा। अब सब लोग उठा रहे हैं, ये लोग रो रहे होंगे। ये देखिए अब ये समेट रहे हैं। अब पता नहीं एमपीएम का जलसा कब होगा। व्यूअर्स, नीचे इलेक्शंस होने बिछाया हुआ लोग और क्या होगा, ये सब कुछ उतार लेंगे अभी। शायद जब बारिश हो गया, जब ये फिर से बिछाएं तो इनको फटने का भी टाइम लग जाएगा। व्यूअर्स, बारिश भी हो रही है। यहाँ पे तेज बारिश हो गई है और बहुत तेज बारिश हो रही है। देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे एंजॉय होने के बजाय लोग उदास हो रहे हैं। ये देख सकते हैं आप लोग। ये देखें, ये देखें व्यूअर्स, यहाँ पे बारिश तेज और भी हो रही है। और यहाँ पे बस बिजली चमकती है ना, तो मुझे बहुत डर लगता है। यहाँ पे देख होती